أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. آج کے اس عظیم الشان اجتماع کے قابل احترام صدر جامعہ دارالسلام عمر آباد کے سینئر استاذ، اس عظیم الشان جامع مسجد کے امام و خطیب حضرت مولانا عبد المالک صاحب سیفی حفظہ اللہ، اس عظیم الشان مسجد کے محترم متولی صاحب اور دیگر اراکین عہدیداران، اس عظیم الشان اجتماع کے منعقد کرنے والے ہمارے غیرت مند بزرگوں، نوجوان دوستوں، قابل احترام ماؤں اور بہنوں، عزیز بچوں، اسٹیج پہ تشریف فرما اس اجتماع کے معزز مقررین حضرت مولانا انصار زبیر صاحب محمدی اور حضرت مولانا نجیب بقالی حفظہم اللہ، ہمارے لیے نہایت ہی خوشی، مسرت، سعادت کا یہ موقع ہے کہ ایک بار پھر اپنے بھائیوں سے، اپنے احباب سے، جنوبی ہند کے تامل ناڈ کے اس علاقے میں، وانمباڑی میں، ایک دینی مناسبت سے ملاقات کرنے کا یہ شرف حاصل ہو رہا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہم سب کو خیر کی، بھلائی کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی اس مجلس کو برکت کی، خیر کی مجلس بنائے. اللہ عز و جل اس اجتماع میں ہمارے آنے، بیٹھنے، سننے، استفادہ کرنے کو اپنے فضل و کرم سے قبولیت کا درجہ عطا فرمائے. اللہ عز و جل اس اجتماع کو اور اس سلسلے میں جو بھی کوششیں ہوئی ہیں، جس کی طرف سے بھی ہوئی ہیں، اللہ عز و جل ان کے نام عمل کے کا حصہ بنائے، اور اللہ تعالیٰ ان کے نجات کا سبب اور ذریعہ بنائے. آج کے اس اجتماع کے لیے جو مرکزی عنوان تھا، مثالی مسلمان، اس کے تحت کئی ایک عناوین میں سے ایک عنوان یہ بھی تھا، مثالی مسلمان کا تعلق اپنے رب کے ساتھ کیسا ہو. حقیقت یہ ہے کہ اگر مثالی اور مسلمان کا صحیح طور پر معنی ہم سمجھ لیں، تو اس سوال کا جواب اختصار کے ساتھ اجمالی طور پر واضح ہو جائے گا. سوال ہے، مثالی مسلمان کا تعلق اپنے رب کے ساتھ کیسا ہو؟ مثالی مسلمان کا تعلق اپنے رب سے کے ساتھ کیسا ہو، اس سوال کا جواب دو طرح سے ہو سکتا ہے. ایک جواب اجمالی ہے، اختصار کے ساتھ، اور ایک جواب تفصیلی ہے. اجمالی جواب یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ مثالی مسلمان کا تعلق اس طرح ہو کہ وہ مسلمان ہو. مسلم کسے کہتے ہیں؟ مسلم کا معنی کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون.
मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम से अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें हुक्म देते हुए फरमाया, इज़ क़ाला लहू रब्बुहु अस्लिम क़ाला अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रब ने अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें हुक्म दिया इस्लाम लाओ, قال اسلمت لرب العالمين, फौरी तौर पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, उसे कबूल करते हुए फरमाया, मैं सारे जहान के परवरदिगार सारे जहान के रब के लिए इस्लाम ले आया। इस्लाम का माना क्या है? इस्लाम के माने इस्तिस्लाम के हैं, और इसलिए उलमा लिखते हैं अल इस्लाम हुवल इस्तिस्लाम वल इस्लाम युअल्लिमुन अल इस्तिस्लाम। इस्लाम के माने इस्तिस्लाम के होते, इस्लाम इस्तिस्लाम की तालीम देता है। क्या माना है इसका? इस्लाम का माना होता है इस्तिस्लाम, यानी अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के सामने, उसके किताब के सामने, उसके नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत और फरमान के सामने एक मुसलमान जो अपने आप को कहता है वो पूरे तौर पर झुक जाए, अल्लाह की ताबेदारी करे, अल्लाह तबारक व तआला के हवाले कर दे अपने आप, सुपुर्द कर दे अपने आप, अपनी सारी तमन्नाएं सारी आरजुएं सारी चाहतें सारे मकासिद सब कुछ कुर्बान कर दे अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के सामने, उसकी शरीयत के सामने, उसकी किताब के सामने। तो एक मुसलमान का ताल्लुक अपने रब के साथ कैसे होना चाहिए? मिसाली मुसलमान का ताल्लुक यही होना चाहिए, इस्लाम का ताल्लुक होना चाहिए, इस्तिस्लाम का ताल्लुक होना चाहिए। यह उसका इजमाली जवाब है। मिसाली कहा गया है, मिसाली मिसाल के माने होते हैं मिसाल एग्जाम्पल, यानी ऐसा जो नमूने के तौर पर पेश किया जाए। और कुरान की आयतों में हदीस के अल्फाज भी बहुत सारी जगहों पर इल्म इस्तेमाल हुआ है, और इसीलिए अशद्दुन्नासी बला अन अल अंबियाओ थुम सालिहून सुम्बल अम्सलुफल अम्सल। सबसे ज्यादा आजमाइशें जिनके ऊपर आती हैं वो अंबिया अलैहिस्सलाम है, फिर उनके बाद जो अंबिया के दर्जे से उतर कर उम्मत में सालिहीन है नेक बंदे हैं अल्लाह तबारक व तआला के, उनके ऊपर सबसे ज्यादा आजमाइशें आती हैं दूसरे नंबर पर। सुम्बल अम्सलुफल अम्सल, फिर उसके बाद उससे कम जो उनमें सबसे बेहतर हो, फिर उसके बाद जो उनमें सबसे बेहतर हो। तो पता ही चला मिसाली मुसलमान यानी सबसे बेहतर मुसलमान, सबसे अच्छा मुसलमान, एग्जाम्पल देने के लायक मुसलमान, आइडियल मुसलमान और मिसाल देने के काबिल नमूना जो हो ऐसा मुसलमान। ऐसे मुसलमान का ताल्लुक अपने रब के साथ कैसा होना चाहिए? अल्लाह के कलाम की आयतों, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। बात ये चल रही थी कि एक मिसाली मुसलमान अपने रब के साथ कैसा ताल्लुक़ रखे, रब के साथ उसका ताल्लुक़ कैसे होना चाहिए। बात ये चल रही थी, इसका इजमाली जवाब ये है, इसका इख्तिसार और शॉर्ट में जवाब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला के साथ मुसलमान का ताल्लुक़, मिसाली मुसलमान का ताल्लुक़, हकीकी और सच्चे मुसलमान का ताल्लुक़ इस तरह होना चाहिए कि वो मुसलमान बन करके रहे, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक चलता रहे, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के सामने अपने आप को झुका दे, अल्लाह अज़्ज़ा वजल उससे जिस बात का मुतालबा करे उस पर अपना सर झुका दे, सरे तस्लीम खम कर दे, उसके हुक्म पर अपनी सारी चाहतों को कुर्बान कर दे, अल्लाह अज़्ज़ा वजल के फरमान के सामने उसकी सारी चाहतें ख़त्म हो जाएं, कोई भी चीज़ उसके आड़े न आने दे, चूचेरा न करे, किसी भी किस्म की कैदो बंद न लगाए, शर्त न लगाए, कंडीशंस न लाए, अपनी अपनी ख्वाहिशात अपने नफ्स के जज्बात और अपनी हवाए नफ्स जिसको कहा जाता है यानी नफ्स की ख्वाहिशात। इंसान को अल्लाह तबारक व तआला का जब हुक्म मिलता है तो उसकी ख्वाहिशात उस पर अमल करने की राह में आड़े आती हैं, ये सारी चीज़ें कुर्बान होनी चाहिए, कोई भी चीज़ ऐसी ना हो जो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के सामने झुकने और उस पर अमल करने के रास्ते में रोड़ा बन जाए, रुकावट बन जाए।
यही माना है। इसीलिए मेरे भाइयों, अल्लाह के कलाम कुरान करीम की आयतों का जब मुताला किया जाता है तो हमें मिसालें मिलती हैं, नमूने मिलते हैं। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की मिसाल, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की मिसाल, हजरत याकूब की मिसाल, उनकी औलाद की मिसाल, दीगर बहुत सारे अंबियाए बनी इसराइल की मिसाल, और उसके अलावा अखीर में हम सब के नबी, हम सब के रसूल, इंसानियत की मोहसिन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में भी हमें मिसाल मिलती है। अल्लाह तबारक व तआला ने इन अंबिया अलैहिस्सलाम से इस्लाम का मुतालबा किया है, इस्लाम मांगा है, इस्लाम ले आओ, ताबे हो जाओ, हुक्म के सामने झुक जाओ, अपनी सारी ख्वाहिशात को, अपनी नफसानी चाहतों को कुर्बान कर दो। आइए मैं एक दो मिसाल, दो तीन चार आयतें आपके सामने पढ़ दूं ताकि ये चीज ज्यादा वाजे हो जाए। ये असासी है मेरे भाइयों, बुनियादी जवाब है। एक मुसलमान जो मिसाली मुसलमान हो, सच्चा मुसलमान हो, हकीकी मुसलमान हो, उसका ताल्लुक अपने रब के साथ कैसे होना चाहिए, इसका नहायत ही अहम और बुनियादी जवाब यही है। और ये सारे तफसीलात का खुलासा है, वो क्या है, मुसलमान बन जाए, वो अल्लाह तबारक तआला के साथ मुसलमान बन करके रहे, उसके हुक्म के सामने कुर्बान होकर के रहे। अल्लाह तबारक तआला फरमाता है, कुल या अहलल किताबी तआलू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुदा इल्लल्लाह वला नुशरिका बिही शैआ वला यत्तखिदा बअदुना बअदन अरबाबन मिन दूनिल्लाह। अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया, फइन तवल्लौ फ़कूल शहदू भी अन्ना मुस्लिमून। अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि अहले किताब को ये बता दिया जाए, अहले किताब एक चीज़ ऐसी है जो हमारे दरमियान तुम्हारे दरमियान बराबर है, यकसा है, वो ये है कि हम सब के सब सिर्फ एक अल्लाह तबारक तआला की इबादत करें, उसके साथ किसी को साजी और शरीक ना ठहराएं, और हम में से कोई किसी को अल्लाह तबारक तआला को छोड़कर रब न बनाए, यानी किसी को भी वो दर्जा न दे शरीयत साजी का जो अल्लाह तबारक तआला का हक है, वो दर्जा किसी को न दे, वो हैसियत किसी की ना बनाए। अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया, उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, फइन तवल्लौ, अगर ये बात वो नहीं मानते हैं, इससे एराज करते हैं, फकूलु शहदू बिअन्ना मुस्लिमून, तो इस बात का ऐलान कर दो कि हम तो मुसलमान हैं, हम तो मुसलमान हैं। क्या मतलब है, ये रिवायती मुसलमान नहीं कि तमाम तर कोताहियां, तमाम तर खलल हमारी जिंदगी में मौजूद रहता है, हमारा इस्लाम नहीं जाता, हमारा ईमान नहीं जाता। मेरे भाइयों, मिसाली मुसलमान बनने की जरूरत है, ऐसा मुसलमान जो आइडियल हो, जो अल्लाह तबारक तआला के कलाम की रोशनी में हक मुसलमान हो, सच्चा मुसलमान हो। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक तआला ने इस माने में और भी बहुत सारी आयतें बयान फरमाई हैं। एक आयत में अल्लाह ताला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ऐ वो लोगो, अल्लाह तबारक तआला का तक़वा अख्तियार करो, अल्लाह से डरो, कि जिस तरह से अल्लाह तबारक तआला से डरने का हक है, अल्लाह से कमा हक़्क़हु डरो, अल्लाह का कमा हक़्क़हु तक़वा अख्तियार करो। अल्लाह ताला फरमाता है उसके बाद, और जब भी तुम्हारी मौत आए तो इसी हाल में आए कि तुम मुसलमान रहो, मुसलमान की हालत में तुम्हारी मौत आनी चाहिए, यानी जब तुम्हारी मौत आए तो तुम अपने सारे जज्बात को, सारी चीजों को अल्लाह के हुक्म के सामने कुर्बान कर चुके हो। अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह की तौहीद बजाय लाई जाए, तुम तौहीद परस्त रहो। अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह पर तवक्कुल किया जाए, तुम तवक्कुल करने वाले रहो। अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के लिए नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ने वाले रहो। अल्लाह का हुक्म यह है, अल्लाह के सारे अहकाम पर अपनी सारी जज्बात को कुर्बान कर दो, ख्वाहिशात नफसानी को कत्ल कर दो, अल्लाह के हुक्म के सामने झुके रहो, इसी हालत में तुम्हारी मौत आनी चाहिए। अल्लाह तबारक तआला कुरान करीम के अंदर और भी अम्बिया अलैहिस्सलाम का यहाँ पर तज़किरा किया गया है। अल्लाह फरमाता है, वस्सा बिहा इब्राहीम बनी व याकूब या बनी इन्नल्लाह अस्तफा लकुम उद्दीन फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ये अंबिया अलैहिस्सलाम की वसीयत के ज़िम्न में ये आयत करीमा आई हुई है कि अंबिया अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों को, अपनी औलाद को वसीयत की तो क्या हुक्म दिया, देखो तुम्हारी मौत ना आए मगर इसी हाल में कि तुम मुसलमान रहना, मुसलमान रहना, यानी अल्लाह के हुक्म के सामने झुके रहना, अल्लाह के फरमान पर अमल करते रहना, हमेशा अमल करते रहना, ताकि जब भी तुम्हारी मौत आए तो तुम इस्लाम की हालत में मरो, इस्लाम की हालत में दुनिया से जाओ। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अल्लाह तबारक तआला फरमाता है,
एक आयत करीमा की जिम्न में सवाल के सवाल जवाब चल रहा है अंबिया अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद के दरमियान वो जवाब देते हैं ना अबुदु इलाह का व इलाह आबाई का इब्राहिम व इस्माइल व इसहाका इलाह वाहिदा व नहनु लहू मुस्लिमून। हम अल्लाह तबारक व तआला के लिए इस्लाम है। उसके अलावा मन युस्लिम वजहहू लिल्लाह व मन अस्लम वजहहू लिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के कलाम के अंदर इस्लाम का बार बार जिक्र किया गया है। ये इस बात का हमसे तकाजा करती हैं आयतें कि एक शख्स को जो अपने आप को मुसलमान कहता है वो इस मुसलमान होने का माना समझ ले कि मुसलमान होने का माना ये है कि अब वो अपनी सारी चीजों को अल्लाह के हुक्म के सामने कुर्बान कर देगा। जो हुक्म है, जो फरमान है, जो वसीयत है, जो ताकीद है, जो मतलूब है अल्लाह तबारक तआला को, वो सब कुछ बजा लाएगा, सब कुछ अंजाम देगा, चूं चिरा नहीं करेगा, किसी भी तरह की रुकावट उसके इस मामले में नहीं आएगी। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, इस माने की बहुत सारी आयतें हैं लेकिन इख्तिसार के साथ काफी है इस बात को समझने के लिए। आइए अब जरा तफसील के साथ मौजू में दाखिल होना चाहता हूं, जरा रफ्ता रफ्ता अल्लाह के कलाम की आयतें, चंद आयतें मैं ऐसी पढ़ना चाहता हूं आपके सामने जिससे इस इजमाल यानी इस शॉर्ट की, इस इख्तिसार की कि मुसलमान बनकर के मुसाली मुसलमान को रहना चाहिए, अल्लाह के साथ उसका ताल्लुक मुसलमानों जैसा होना चाहिए, इस्लाम का ताल्लुक होना चाहिए, इस्लाम का ताल्लुक होना चाहिए यानी अल्लाह के हुक्म के सामने झुक कर रहना चाहिए। इसकी थोड़ी सी तफसील से मुतालिक चंद आयतें आपके सामने पढ़ना चाहता हूं। अल्लाह तबारक तआला फरमाता है इन्नमल मुमिनूनल लदीना इदा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम व इदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून अल्लदीना युक़ीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिक़ून उलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़ा लहुम दरजातुन 'इंदा रब्बिहिम व मग़फिरतुन व रिज़्क़ुन करीम। ये सूरह अनफाल की इब्तदाई दो तीन आयतें हैं, दो तीन चार नंबर की आयतें हैं। इन आयतों में अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमाता है, असल ये है मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह के साथ कैसा हो। दरअसल मिसाली मुसलमान के अल्लाह से ताल्लुक से मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला ने इन आयतों में कुछ बातें बयान कर दी हैं कि एक मिसाली मुसलमान को अल्लाह के साथ कैसा राबता रखना चाहिए, कैसा ताल्लुक होना चाहिए, कैसा रवैया होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है सच्चे मुसलमान, सच्चे मोमिन इन्नमा इन्नमा, आप जानते हैं हश्र के लिए सच्चे मोमिन यही हैं, मिसाली मुसलमान यही लोग हैं जिनकी खूबियां आगे बयान की जा रही हैं, जिनकी सिफात आगे बयान किए जा रहे हैं। अल्लाह तबारक तआला फरमाता है सच्चे ईमान वाले वही हैं इन्नमल मुमिनूना अल्लदीना इदा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम, जब अल्लाह तबारक तआला का जिक्र किया जाए, जब अल्लाह तबारक तआला का जिक्र हो, अल्लाह तबारक तआला को याद किया जाए वजिलत कुलूबुहुम, उनके दिल दहल जाएं, उनके दिल कांप उठें, उनके वजूद में राशा और कपकपी तारी हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने एक खूबी बयान कर दी, एक मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला के साथ कैसे होना चाहिए, सच्चे मुसलमान का, हकीकी मोमिन का, मिसाली मुसलमान का ताल्लुक कैसे होना चाहिए। इस तरह का ईमान हो, इस तरह की ताबेदारी हो, इस तरह का ईमानी जज्बा हो उसके दिल के अंदर, अल्लाह की याद किए जाए, अल्लाह तबारक व तआला का तज़किरा हो, अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र किया जाए तो उसका दिल कांप उठे, उसका दिल थर्रा जाए। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ये कैफियत एक मिसाली मुसलमान की होती है अल्लाह तबारक व तआला की आयत, अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र सुन करके, अल्लाह की याद करके, अल्लाह तबारक व तआला का तज़किरा सुन करके। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अल्लाह तबारक व तआला ने दूसरी खूबी बयान फरमाई मिसाली मुसलमान अल्लाह की तबारक व तआला के साथ कैसे हो, कैसे रहे, उसका ताल्लुक कैसे हो। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया उसके आगे वइदा तुलियत अलैहिम आयतुहु ज़ादतहुम ईमाना, और जब अल्लाह तबारक व तआला की आयतों की तिलावत की जाए उनका ईमान बढ़ जाए, उनके ईमान में इजाफा होना चाहिए। अगर मिसाली मुसलमान होगा तो अल्लाह के जिक्र से उसका वजूद कांप जाएगा, थर्रा उठेगा और उसके वजूद में कपकपी तारी हो जाएगी। मिसाली मुसलमान होगा तो अल्लाह के कलाम की आयतों को सुन करके उसका ईमान बढ़ जाएगा, वो बोर नहीं हो जाएगा, उकता नहीं जाएगा, उठ के चला नहीं जाएगा मजलिस से, बल्कि उसका ईमान बढ़ेगा,
धीरे धीरे सुनते सुनते अल्लाह के कलाम की आयतें, अल्लाह के फरमान का माना, उसकी तफसीर, उसका तर्जमा सुन करके धीरे धीरे उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाएंगे, उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाएंगे, वो बिलक बिलक करके रोएगा, फूट फूट करके रोएगा। तो अल्लाह तबारक तआला के साथ एक मुसाली मुसलमान कैसे होना चाहिए? इस तरह का ईमान उसके साथ होना, उसका होना चाहिए कि वो कुरान करीम की आयतों को सुने, उसका ईमान बढ़ जाए, उसके ईमान में इजाफा हो जाए। अल्लाह तबारक तआला फरमाता है वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, और उनकी उन मिसाली मुसलमानों की खूबी यह है कि वो अपने रब पर भरोसा और तवक्कुल करते हैं, अल्लाह पर भरोसा करते हैं, अल्लाह पर एतमाद करते हैं। मुश्किल से मुश्किल हालात क्यों ना हो जाएं, दुश्वार तरीन हालात क्यों ना हो जाएं, लेकिन वो अल्लाह तबारक तआला पर सच्चा ईमान रखने वाला है, उस पर अल्लाह उसका अल्लाह तबारक तआला पर तवक्कुल है, एतमाद है, भरोसा है, इसलिए वो कभी हालात से घबराता नहीं है। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवक्कुल की मिसाल दी है, तवक्कुल का माना समझाते हुए फरमाया है और तवक्कुल की गहराई खोल करके उम्मत को बतलाई है। एक रिवायत तिर्मिजी की रिवायत हसन दर्जे की आपके सामने पढ़ना चाहता हूं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था मुसलमानों अपना भरोसा ऐसा बनाओ अल्लाह तबारक तआला के ऊपर, अपना एतमाद अल्लाह तबारक तआला पर ऐसे बनाओ जैसे अल्लाह के नबी ने फरमाया। क्या फरमाया? लव अन्नकुम लव कुंतुम या लव इन्नकुम लव कुंतुम ततवक्कलून अलल्लाह हक तवक्कुलिहि, ऐ लोगों अगर तुम अल्लाह तबारक तआला पर वैसे भरोसा करोगे, वैसा तवक्कुल करोगे जैसे अल्लाह पर तवक्कुल करने का हक है, जैसे अल्लाह पर तवक्कुल और भरोसा होना चाहिए, ला रज़क़कुम कमा यरज़ुकु तैर, तो वो अल्लाह तुमको भी वैसे ही रोजी देगा जैसे परिंदों को रोजी देता है, जैसे परिंदों को, इन चिड़ियों को अल्लाह रोजी देता है। तग़दू खिमासन व तरू हो बिताना, ये परिंदे, ये चिड़िया, ये कबूतरी और ये जितने भी परिंदे हैं, ये अपने घोंसलों से सुबह जब बाहर निकलते हैं, उड़ जाते हैं तो भूखे पेट होते हैं, उनके पास उखा करके नहीं निकलते हैं, भूखे पेट निकलते हैं, और जब शाम को घूम करके चक्कर लगा करके वापस आते हैं तो उनका पेट भरा हुआ होता है। आखिर उनके पास कौन सा बैंक बैलेंस है, उनके पास कौन सी जॉब है, उनके पास कौन सी सर्विस है, उनके पास कौन सा बिजनेस है जिसके सहारे, जिसके भरोसे, जिसके एतमाद पर वो बाहर निकले थे कि वो पेट भर करके आएंगे। कोई चीज नहीं थी उनके सामने, लेकिन अल्लाह तबारक तआला पर भरोसा और ये मेहनत, ये मेहनत और अल्लाह तबारक तआला पर भरोसा। अल्लाह तबारक अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर तुम भी अल्लाह पर ऐसे ही भरोसा करोगे जैसे परिंदे भरोसा करते हैं तो अल्लाह तुम्हें भी वैसे ही रोजी देगा जैसे परिंदों को रोजी देता है। सुबह उड़ते हैं अपने घोंसलों से तो भूखे पेट उठते उड़ते हैं और जब वापस आते हैं तो उनका पेट भरा हुआ होता है। मेरे भाइयों, अल्लाह पर सच्चा तवक्कुल होना चाहिए, सच्चा एतमाद होना चाहिए। यह मिसाली मुसलमान को ताल्लुक कैसा है उसकी मिसाल अल्लाह तबारक तआला ने यहां बयान फरमाई। और कैसे होना चाहिए मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अपने रब के साथ? अल्लदीना युकीमून अस्सला, जो लोग अपने रब के लिए नमाजें पढ़ते हैं, नमाज कायम करते हैं, वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई रोजी को अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, ये क्या है? ये मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अपने रब के साथ कैसा हो उसकी चंद मिसालें, चंद खूबियां अल्लाह ताला ने बयान फरमाई हैं। आगे अल्लाह ने मिसाली मुसलमान कहा उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का, यही लोग मिसाली मुसलमान हैं, यही लोग हकीकी मोमिन हैं, यही लोग सच्चे ईमान रखने वाले लोग हैं। मेरे भाइयों, मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अपने रब के साथ कैसे होना चाहिए, इस सिलसिले में एक आयत करीमा और आपके सामने पढ़ता हूं। अल्लाह फरमाता है इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिहि थुम्मा लम यरताबू, सच्चे मुसलमान वो हैं, मिसाली मुसलमान वो हैं, हकीकी ईमान वाले वो लोग हैं जो अल्लाह तबारक तआला पर ईमान लाए हैं, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए हैं, अल्लाह पर, उसके रसूल पर ईमान लाने के बाद सुम्मा लम यरताबू, फिर उसमें कोई शक शुभा बाकी नहीं है, किसी भी किस्म का डाउट नहीं है, किसी भी किस्म का कंफ्यूजन नहीं है, किसी भी किस्म का शक नहीं है उनके दिल के अंदर, अल्लाह पर ईमान लाए हैं, उसके रसूल पर ईमान लाए हैं, ये ईमान पक्का है, ये ईमान ठोस है, ये ईमान दलीलों की बुनियाद पर है, ये ईमान अल्लाह तबारक तआला की बय्यिनात और बुरहान की बुनियाद पर है। वो ढुलमुल ईमान वाले नहीं हैं, वो कच्चे ईमान वाले नहीं हैं कि छोटी छोटी चीजों से वो बहक जाया करें, नहीं, अल्लाह तबारक तआला पर ईमान लाए हैं, रसूल पर
सुम्मलम यरताबु, फिर उसमें शक नहीं किया उन लोगों ने। और क्या खूबी है मिसाली मुसलमान की, वजाहदु भी अमवालिहिम वानफुसिहिम, और इन लोगों ने अपने मालों के जरिए से अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया है, अपनी जानों के जरिए से जिहाद किया है। उलाइका हुमुस सादिकून, यही लोग सच्चे मुसलमान हैं। यही लोग कौन है? सच्चे मुसलमान। सच्चे मुसलमानों का ताल्लुक अल्लाह के साथ कैसे होना चाहिए? ये सब करने वाला होना चाहिए, ये करने वाला हो, ये करने वाला हो। अल्लाह तबारक तआला फरमाता है, वल्लदीना आमनु व हाजरु व जाहदु फी सबीलिल्लाह वल्लदीना आवा व नसरु। एक और आयत करीमा, ये भी सूरह अनफाल की है, अल्लाह फरमाता है, वो लोग जो ईमान लाए, अल्लाह के रास्ते में हिजरत किया, अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया, और वो लोग जिन लोगों ने अपने भाइयों को पनाह दिया और अपने भाइयों की मदद की, उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का, यही लोग सच्चे ईमान वाले हैं। मेरे भाई, इस माने की बहुत सारी आयतें, बहुत सारी आयतें हैं, लेकिन वो सारी आयतें आपके सामने बताना और सारी तफसीलात का जिक्र करना मकसद नहीं है। मकसद ये है कि मिसाली मुसलमानों की खूबियां क्या हैं, मिसाली मुसलमान को कैसे होना चाहिए, अपने रब के साथ उसका ताल्लुक कैसे होना चाहिए। मैं इंशाल्लाह कुछ डिटेल भी, कुछ तफसील भी इंशाल्लाह चंद पॉइंट्स और चंद निकात की रोशनी में आपके सामने रखना चाहूंगा। उससे पहले एक छोटी सी हदीस मैं आपके सामने पेश कर दूं ताकि ये बात और वाजह हो जाए, मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अपने रब के साथ कैसे होना चाहिए। आपने मशहूर रावी हजरते बहस बिन हकीम का नाम सुना होगा, बहस बिन हकीम। बहस बिन हकीम रिवायत करते हैं अपने बाप से और वो अपने दादा से रिवायत करते हैं। उस रिवायत को सुने और गौर करें, इस्लामी मिसाली मुसलमान का माना क्या होता है और मुसलमान का माना क्या है असल में। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो आते हैं, उनके वालिद आते हैं और कहते हैं ए अल्लाह के नबी, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हकीकत यह है कि मैं आपके पास आना नहीं चाहता था, आपसे मुलाकात करना, कुफ्र की हालत में थे, इस्लाम लाने के लिए आपके पास आना नहीं चाहता था मैं। क्या कहते हैं? मैं अल्लाह की कसम, जिसने आपको हक के साथ भेजा है, मैं आपके पास नहीं आना चाहता था। जितनी मेरी उंगलियां हैं, जितनी उंगलियां हैं मेरे जिस्म में, इन उंगलियों के बराबर मैं कसम खा चुका था, कसम खाता हूं, कसम खाता हूं, कसम खाता हूं, उंगलियों की गिनती के बराबर, अल्लाह आती अखा, कि मैं आपके पास हरगिज नहीं आऊंगा, हरगिज नहीं आऊंगा। लेकिन बहरहाल आपकी दावत, आपका पैगाम समझ में आ गया, दिल में उतर रहा है वो, इसलिए मैं आपकी खिदमत में हाजिर हो गया। अच्छा, तो अब आ गया हूं तो जरा जवाब दीजिए, अब गुफ्तगू क्या हुई जरा आप सुनिए, क्या गुफ्तगू हुई। उन्होंने कहा, पूछा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कहा फमल्लज़ी बाअथका बिही, अच्छा तो आप, मैं आ गया हूं आपके पास कई बार कसम खाने के बाद कि नहीं आऊंगा, आ गया हूं, जरा आप बताइए कि अल्लाह ने, आपके रब ने आपको क्या दे करके भेजा है, आपको आपके रब ने, अल्लाह ने क्या दे करके भेजा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल इस्लाम, इस्लाम दे करके भेजा है, इस्लाम दे करके भेजा है। मेरे भाइयों सुन लो गौर से, कुरान नहीं कहा, इस्लाम कहा, क्योंकि इस्लाम, कुरान भी उसके अंदर है, और इस्लाम पर, इस्लाम नाम कुरान पर अमल करने का, सुन्नत पर अमल करने का, पूरे दीन पर अमल करके दिखाने का नाम है इस्लाम। इसलिए कहा क्या दे करके भेजा हूं, भेजा गया हूं, अल्लाह ने क्या दे के भेजा, इस्लाम दे करके भेजा। काला वमल इस्लाम, इस्लाम दे करके भेजा, इस्लाम क्या चीज है, इस्लाम क्या चीज है। जवाब दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और गौर से सुनना इस बात को, ये रिवायत इब्ने हिब्बान के अंदर, मुस्नद अहमद बिन हंबल और दीगर किताबों के अंदर है, और सही हदीस है, ये मुस्तनद हदीस है। अल्लाह के नबी ने क्या, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया, ये इस्लाम क्या है, जवाब क्या दिया, अन तुस्लिम कल्बका लिल्लाह व अन तुवज्जह वजहका लिल्लाह व अन तुसल्ली अस्सलात अलमक्तूबता लिल्लाह व तुअद्दी अज़्ज़कात अलमफ़रूज़ता लिल्लाह इला आखिर हदीस का। इस्लाम ये है कि तुम अपने दिल को अल्लाह के ताबे कर दो, अपने दिल को अल्लाह के हवाले कर दो, अंतुस्लिम कल्बका लिल्लाह, कि तुम अपने दिल को अल्लाह तबारक तआला के सुपुर्द कर दो, अल्लाह के हवाले कर दो, वान तुवज्जिहा वजहका लिल्लाह, और तुम अपने चेहरे को अल्लाह के हवाले कर दो, अपने चेहरे को अल्लाह तबारक तआला की तरफ फेर दो, जो भी हुक्म होगा, जो भी इशारा होगा, वो दिल में उतर जाएगा और अमल करके दिखा दोगे। तो पूरा दिल, पूरा वजूद अल्लाह तबारक तआला के हुक्म के ताबे कर दो। वह तुसल्ली सलातल मक्तूबा, और क्या देकर, इस्लाम का माना क्या है, इस्लाम का माना ये, तुम फर्ज नमाज अदा करोगे अल्लाह तबारक तआला के लिए, फर्ज जकात अदा करोगे अल्लाह तबारक तआला के लिए,
और उसके बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया एक मुसलमान का खून दूसरे मुसलमान के ऊपर हराम है, एक मुसलमान का खून दूसरे मुसलमान के ऊपर हराम है, यानी कोई एक दूसरे की जान पर आबरू पर हमला नहीं कर सकता। अल्लाह के नबी ने फरमाया अखवानी नसीरान, दो मुसलमान आपस में क्यों लड़ते झगड़ते हैं, ये दोनों आपस में एक दूसरे के भाई हैं, एक दूसरे के मददगार हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और याद रखो जिस बंदे ने शिर्क किया है जब तक शिर्क से तौबा नहीं कर लेगा अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बंदे का कोई अमल कबूल नहीं करेगा। पता क्या चला मिसाली मुसलमान का में क्या क्या आता है, मिसाली मुसलमान में सारा दिल अल्लाह के हवाले कर देना, सारा चेहरा सारा वजूद अल्लाह के हवाले कर देना, नमाजों की पाबंदी करना, जकात देना, रोजा रखना, हज करना, सदका तो खैर सारी चीजें पूरे तौर पर इस्लाम को फॉलो कर लेना, यह माना है किसका मेरे भाइयों, ये माना है इस्लाम का। मिसाली मुसलमान होने का माना ही यही है। उस वक्त तक कोई मुसलमान मिसाली मुसलमान नहीं हो सकता, हकीकी मोमिन नहीं हो सकता, सच्चा मुसलमान नहीं हो सकता जब तक कि वह अल्लाह तबारक तआला की ताबे ना हो जाए, अल्लाह की ताबे ना कर दे, उसके साथ उसके सामने अपने आप को झुका ना दे, उसके सामने एक जानवर जिस तरीके से उसकी रस्सी अपने मालिक के हाथ में होती है और उसका मालिक उस जानवर के गले में लगी हुई रस्सी को खींचता है और वो बिना किसी दबाव के बिना किसी परिसर के आसानी के साथ बिना दबाव डाले हुए निहायत आराम के साथ उसके साथ चलता चला जाता है। ये माना है इस्लाम का। अगर खींचना पड़ा इस्लाम नहीं है ये, अगर परिसर डालना पड़ा इस्लाम नहीं होगा, फिर तो घसीटने का माना हो जाएगा। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों ये माना नहीं। तो इस्लामी मिसाली मुसलमान वो है जो अल्लाह तबारक तआला के हुक्म के ताबे हो जाए। मेरे भाइयों आइए जरा कुछ तफसीलात भी आपके सामने रखी जाए कि मिसाली मुसलमान की खूबियां क्या हो सकती हैं और मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अपने रब के साथ कैसा होना चाहिए। मेरे भाइयों आई सबसे पहली बात यह है कि मिसाली मुसलमान जानवरों की जिंदगी नहीं गुजारता। अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत, अल्लाह की आजमत, अल्लाह की बड़ी बड़ी निशानियां जो दुनिया के अंदर हैं, बड़ी बड़ी मखलूकात जो हैं, जमीन है, आसमान है, सितारे हैं, सैयारे हैं, सूरज मेरे भाइयों, समंदर है, दरिया है, पहाड़ है, बड़ी बड़ी मखलूकात, अल्लाह की कायनात है पूरी, इन कायनात में गौर करता है, फिक्र करता है। मिसाली मुसलमान उसी को कहा जाएगा जो जानवर की जिंदगी न गुजारे, अल्लाह की इस दुनिया में रहता है, खाता पीता है, रहता बसता है, अल्लाह की नजीम शान मखलूकात को जरा गौर से देखे और पता लगाए कि वाकई अल्लाह तबारक ताला के सिवा इसको पैदा करने की ताकत किसी को भी नहीं है, ये सिर्फ अल्लाह तबारक ताला ही पैदा कर सकता है। तो अल्लाह तबारक ताला की आयतों में उसकी निशानियों में गौर करने वाला होता है मुसलमान, सच्चा मुसलमान वही होता है, मिसाली मुसलमान वही होता है। जैसा कि अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया इन फी खल्क़िस समावाती वल अर्ض वख्तिलाफिल लैल वन नहार लआयातिल लिउलिल अलबाब अल्लज़ीना यज़कुरूना अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफक्करूना फी खल्क़िस समावाती वल अर्ض रब्बना मा ख़लक़ता हाज़ा बातिला सुब्हानका फ़क़ीना अज़ाबन नार। अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कौन होता है मिसाली मुसलमान, कौन होता है जो अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों में गौर करता है, ये तफक्करूना फी खल्क़िस समावाती वल अर्ज़, अल्लाह तबारक व तआला की तख्लीक में तफक्कुर करते हैं, गौर करते हैं। और आपको बताऊं मैं, ये आयत करीमा जिस रात उतरी थी, जिस रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ये रात उतरी थी, अल्लाह के नबी सबसे पहले गौर करने वाले थे, सबसे पहले इस आयत करीमा के माने को समझने वाले थे। और अल्लाह की कसम है जिस रात ये आयत करीमा उतरी, पूरी रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ारो कितार रोते रहे, बिलक बिलक कर रोते रहे, अश्कबार हो गई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें। और आपको बताऊं फजर की नमाज से पहले मामूल के मुताबिक जब हजरत बिलाल आया करते थे, चलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इकामत का वक्त हो चुका है, नमाज खड़ी करने का टाइम हो चुका है, इशारा करने के लिए आते थे, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे, देखा कि अल्लाह के नबी ज़ारो क़तार रोने की वजह से उनकी आंखों से आंसू जारी हैं, आंखें सुर्ख हो गई हैं, हैरान हो गए, ये क्या मामला है, क्या मामला है, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मामला है। बिलाल ने पूछा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह की कसम है, अल्लाह की कसम, लकद उन्ज़िलत अलैया लैलत आयतुन, लकद उन्ज़िलत अलैया लैलत आयतुन वैलुल लिमन क़रअहा वलम यतफक्कर फीहा। आज की रात बिलाल एक ऐसी आयत मेरे ऊपर उतरी है, हिलाकत है, बर्बादी है, तबाही है ऐसे लोगों के लिए जो उस आयत को पढ़े
और उस पर गौर ना करें कि अल्लाह तबारक व तआला क्या कहना चाहता है। तो इस आयत करीमा को सबसे पहले मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा और गौर किया है, और जब गौर किया तो पूरी रात रोते रहे, बिलक बिलक करके। परेशान हो गई अम्मा आयशा, क्यों रो रहे हैं आज की रात, इस कदर परेशान हो गए बिलाल, आज की शब इतना क्या मसला है कि इतना रो रहे हैं। मेरे भाइयों, तो मिसाली मुसलमान क्या होता है, सबसे पहली खूबी क्या है मिसाली मुसलमान का, ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला की तखलीक में गौर करे, तफक्कुर करे, तदक्कुर करे, अल्लाह तबारक व तआला की आजमत की निशानियां, उसकी किबरियाई की दलीलों में गौर करे। ये मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला के साथ होना चाहिए। उसके बाद आइए जरा इख्तिसार के साथ, मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला से ये होना चाहिए, अल्लाह के हुक्म के सामने वो झुका रहे, उसके हुक्म की पाबंदी करे, उसके अवामिर को बजा लाए, उसके हुक्म उसके कलाम की आयत, उसके नबी के फरमान की तरफ कान लगाए रहे। जैसे ही अल्लाह का हुक्म आए, समिअना व अताना कहे, अल्लाह हमने सुन लिया और मान लिया, अल्लाह हमने सुन लिया तेरे हुक्म को और मान लिया तेरे हुक्म को, समिअना व असैना ना कहे, यहूदियों की तरह हरकत ना करे, हमने सुन लिया और नहीं मानेंगे, उन लोगों की तरह नहीं। मिसाली मुसलमान कौन होता है, अल्लाह तबारक व तआला के साथ ताल्लुक उसका यूं हो कि अल्लाह के हुक्म के सामने वो झुक जाए, मुती हो, फरमा बरदार हो, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की फरमा बरदारी, नाफरमानी करने वाला ना हो, फरमा बरदारी करने वाला हो, यह होना चाहिए। मेरे भाइयों, आमन्ना व सद्दकना, हम ईमान लाए, सच माना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से जो अल्लाह का दीन आया है, अल्लाह की शरीयत है, तो अल्लाह तबारक व तआला के सिलसिले में मेरे भाइयों, एक मोमिन का, सच्चे मुसलमान का और मिसाली आइडियल मुसलमान का जो रवैया होना चाहिए, जो ताल्लुक होना चाहिए, वो ये होना चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की ताबेदारी करे, उसमें किसी भी किस्म का तामुल न करे, आगे पीछे न करे, चूं चेरा न करे, कंडीशन न लगाए, शर्त न लगाए, देखता हूं जरा, कल फैसला करूंगा, और लोग क्या करते हैं जरा देख लेता हूं, हमारे बड़ों ने क्या किया है जरा चेक कर लेता हूं, ना मुसाली मुसलमान का काम यह नहीं है। वो अल्लाह तबारक तआला के हुक्म के सामने इस तरह से झुका हुआ हो जैसे अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया, फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम थुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा क़ज़ैता व युसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाह तबारक तआला ने फरमा दिया, अल्लाह के रसूल के हुक्म की मुखालफत करने वालों का अंजाम यह होगा। मेरे भाइयों, उनको डरना चाहिए कि अल्लाह का अजाब ना आ जाए, उनको डरना चाहिए कोई फितना ना आ जाए, और जब अल्लाह तबारक तआला का फैसला हो जाए, उसके रसूल का फैसला हो जाए, तो उसे किसी भी किस्म के शक शुबहे के बगैर, कंफ्यूजन के बगैर, तांबुल के बगैर, और रुक जाने, ठहर जाने के बगैर, फौरी तौर पर उसे मान ले और पूरी आमादगी के साथ तस्लीम कर ले। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा एक बात और अर्ज कर दूं आपके सामने, अगर आप ये एक मोटा उसूल समझ लीजिए, अगर आप ये जानना चाहते हो कि मिसाली मुसलमान कौन होता है, मिसाली मुसलमान कौन होता है, अरे हर नाहिए से अल्लाह के से ताल्लुक कैसा हो, बंदों से ताल्लुक कैसा हो, अल्लाह तबारक व तआला की मखलूकात के साथ ताल्लुक कैसा हो, फिर अपने जितने तरह के रिश्ते होते हैं उनके साथ ताल्लुक है, पड़ोसियों के साथ, हर नाहिए से अगर आप इसका उसूल जानना चाहते हो मिसाली मुसलमान, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो सारी हदीसें पढ़ लीजिए जिनमें अल्लाह के नबी ने ये उसलूब अपनाया है, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता कदा व कदा, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता कदा व कदा, कोई भी आदमी तुम में से उस वक्त तक मुसलमान नहीं हो सकता जब तक कि वो ऐसा ऐसा करने वाला ना हो, ऐसे ऐसे कामों से बचने वाला ना हो। ऐसी जितनी आयतें हैं, जितनी हदीसें हैं, ये सारी हदीसें एक उसूल की रोशनी में आपको बता देंगी मिसाली मुसलमान कैसा होता है, सच्चा मुसलमान कैसा होता है, आइडियल मुसलमान कैसा होता है, अल्लाह के साथ, रसूल के साथ, दीन के साथ, अवाम के साथ, खवास के साथ, हर एतबार से ये उसूल समझ लीजिए। बहरहाल, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकून हवाहु तबअन लिमा जितु बिही, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, ऐ साथियों,
सहाबा मौजूद थे अल्लाह के नबी के सामने, और ये मुखातब सामने अल्लाह के नबी के सहाबा थे, लेकिन ये हुक्म सब के लिए, पूरी इंसानियत के लिए, क़यामत तक के लिए, ला यकूनु अहद ला युमिनु अहदकुम, तुम में से कोई भी आदमी उस वक्त तक सच्चा मुसलमान नहीं हो सकता, मुसलमान नहीं हो सकता। ताबेदारी के सिलसिले में अल्लाह के नबी ने फरमाया, यहां तक कि उसकी सारी ख्वाहिशात, सारे जज्बात, सारी तमन्नाएं, आरजुएं, भावनाएं, सब की सब मेरी लाई हुई शरीयत के ताबे ना हो जाएं, मेरे हुक्म के नीचे ना हो जाएं। जब तक ये कैफियत तुम्हारे दरमियान, तुम्हारे अंदर पैदा नहीं होगी, तब तक याद रखो कि तुम में से कोई मुसलमान नहीं हो सकता, सच्चा मुसलमान नहीं हो सकता। किसी भी किस्म की कमी पाई गई, सच्चा मुसलमान नहीं हो सकता, मिसाली मुसलमान नहीं बन सकता मेरे भाइयों। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है और कुरान करीम की आयत करीमा। मैं इख्तसार के साथ चंद निकात सिर्फ आपके सामने बयान करना चाहता हूं, जिससे ये बात इंशाअल्लाह तबारक व तआला वाज़े होगी कि एक मिसाली मुसलमान को अल्लाह तबारक व तआला के साथ कैसा ताल्लुक रखना चाहिए। बहरहाल आइए, दूसरी चीज क्या है, उसको हमेशा एक मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अपने रब के साथ इस तरह से होना चाहिए कि वो हर पहलू से दीन के, इस्लाम के जितने भी पॉइंट्स हैं, जितने भी पहलू हैं, हर पहलू से अपनी जिम्मेदारी का एहसास रखे। आजाद ना रहे, मुझे क्या करना है, मुझे क्या करना है, चोरी हो रही मुझे क्या करना है, फला नमाज नहीं पढ़ता मुझे क्या करना है, फला गलत कर रहा मुझे क्या करना है, ना इस तरह से नहीं होना चाहिए। उसका बच्चा क्या करता है कोई मतलब नहीं उसको, उसकी बीवी क्या करती है कोई ताल्लुक नहीं है उसको, ना इस तरह से नहीं होना चाहिए। एक मुसलमान अल्लाह के दीन के सिलसिले में, अल्लाह तबारक व तआला की मखलूकात के सिलसिले में अपनी जिम्मेदारी का एहसास करने वाला होना चाहिए, बेदार होना चाहिए उसे। तो इंसान को चाहिए कि क्या करे, वो एक मिसाली मुसलमान जो है उसे चाहिए कि वो अपनी जिम्मेदारी समझे, जहां भी अच्छाई हो उसको सराहे, जहां भी जुर्म हो, गलती हो, गुनाह का काम हो उसको टोके, समझाए, बुझाए, अच्छाइयों का माहौल बनाए, बुराइयों का खात्मा करे, समेटे। मेरे भाइयों ये काम होना चाहिए। तो हर एतबार से एक मुसलमान अपने मामलात का जिम्मेदार होता है, तमाम तर मसाइल जो दुनिया में होते हैं उसको चाहिए कि अपनी जिम्मेदारी का एहसास करे। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो किसी किस्म की जिम्मेदारी समझता ही ना हो। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, अल्लाह के कलाम कुरान करीम की आयत करीमा में अल्लाह का इरशाद है, अलैकुम अनफुसकुम ला यदुर्रुकुम मन दल्ला इज़ हतदैतुम। सुन लीजिए, अल्लाह ताला ने फरमाया, अलैकुम अनफुसकुम, तुम्हारे ऊपर तुम्हारी अपनी जात वाजिब है। यानी क्या मतलब, तुम्हारी जिम्मेदारी यह है कि अपना ख्याल करो, तुम्हारी जिम्मेदारी क्या है कि तुम अपने आप का ख्याल करो। ला यदुर्रुकुम मन दल्ला इज़ हतदैतुम, अगर तुम हिदायत पर चल रहे हो तो जो गुमराह हो रहे हैं उनसे तुमको कोई नुकसान नहीं। यह कुरान करीम की आयत करीमा का तर्जमा। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला ने आयत करीमा पढ़ा, आयत करीमा की तिलावत फरमाई और कहा, तुम लोग साथियों इस आयत करीमा को पढ़ते हो, इसका माना गलत नहीं समझ लेना कि अपने आप को सुधार लो, संवार लो और फिर दुनिया गुमराह होती जाए, तुम्हें कोई परवाह करने की जरूरत नहीं। ये माना नहीं है इसका, इसकी तफसीर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मिलती है हमें। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया था, लतअमुरुन्ना बिल मारूफ वलतनहौन्ना अनिल मुनकर वलतअतुरुन्ना अलल हक अतरा वला तक्सुरुन्ना कसरा औ लयूशिकन्नल्लाहु अन तदउ फला युस्तजाबु लकुम वा अन तस्तनसिरु फला यंसुरकुम औ कमा قال صلى الله عليه وسلم। अल्लाह की कसम है, ये सुनो हदीस कितनी प्यारी, कसम खा करके अल्लाह के नबी ने फरमाया, वल्लज़ी नफ्सी बियदी, जिसके हाथ में अल्लाह तबारक व तआला, जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम जरूर अल्लाह के बंदों को भलाई का हुक्म देते रहो, लोगों को बुराइयों से रोकते रहो, हक के मामले में गैरत रखो अपने अंदर, टोका करो बुराइयों के ऊपर, हक की पजीराई किया करो। अगर ऐसा नहीं करोगे तो अजाब आएगा तुम्हारे ऊपर। अल्लाह तबारक व तआला से तुम दुआएं करोगे, अल्लाह तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं करेगा। अपनी मुश्किलों में, परेशानियों में अल्लाह से मदद मांगोगे, अल्लाह तुम्हारी मदद नहीं फरमाएगा। मेरे भाइयों, तो ये मुसलमान जो मिसाली मुसलमान होता है अल्लाह के दीन के साथ, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ, उसके दीन के साथ,
और उसके बंदगार और मखलूकात के साथ एक मिसाली मुसलमान का रवैया ऐसा होना चाहिए। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, बहरहाल ठीक है, इंशाल्लाह मैं जल्दी गुफ्तगू शॉर्ट खत्म करता हूँ। मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह के साथ कैसे होना चाहिए? एक नुक्ता यह है, अल्लाह तबारक व तआला की तकदीर और उसके फैसले पर मिसाली मुसलमान को राजी होना चाहिए। जो भी अल्लाह का फैसला है, दुख है, सुख है, सब कबूल है। वह अंतुक मीना बिल कदरी खैर ही व शर रही वह हुल ही व मुर रही। अल्लाह तबारक तआला की कजा पर, उसके फैसले पर, उसकी तकदीर पर ईमान रखो, उससे राजी रहो। वो अच्छी हो तो भी, बुरी हो तो भी, मीठी हो कड़वी हो, दोनों हालत में अल्लाह तबारक तआला की तकदीर पर क्या होना चाहिए? तुमको राजी होना चाहिए। मुसलमान का, मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह तबारक तआला के साथ ये होना चाहिए। मेरे भाई, इख्तिसार के साथ, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाली मुसलमान को ऐसे होना चाहिए फरमाते हुए क्या कहा? आजबन लि अम्रिल मुमिन इन अम्रहु कुल्लहु खैर। मोमिन का मामला, मिसाली मुसलमान का मामला कितना अजीब है, बड़ा अजीब है मिसाली मुसलमान का मामला। इन्ना अमरहु कुल्लहु खैर, उसका सारा मामला भला ही, उसका कोई मामला कभी बुरा होता ही नहीं। कैसा भी हो जाए, अच्छाई आए, बुराई आए, सुख आए, दुख आए, आराम हो, तकलीफ हो, कुछ भी हो, हर सूरत में मिसाली मुसलमान का मामला क्या होता है? अच्छा होता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, इन असाबतु सर्राउ शकर फकान खैर लहू व इन असाबतु जर्राउ सबर फकान खैर लहू। अगर उसे कोई अच्छी चीज, खुशी की चीज, बशारत की चीज मिलती है, उसको दौलत मिल गई, उसको इज्जत मिल गई, उसके उसको सेहत मिल गई, उसको आफियत मिल गई, बहुत सारी जो भी नेमतें अल्लाह तबारक तआला की, उसे खुशी की चीज मिलती है, अल्लाह तबारक तआला का शुक्रिया अदा करता है, और ये शुक्रिया अदा करना उसके लिए बेहतर है। और अगर सपोज तकलीफ की चीज आ गई, कोई जरर की, नुकसान की चीज आ गई, बीमारी आ गई, कल्लाशी आ गई, और दिवालिया हो गया कारोबार में, आग लग गई, मौत हो गई किसी करीब की, कुछ भी हो गया, सबरा फकान खैर लहू, उसने अल्लाह तबारक तआला के फैसले पर राजी रहो, राजी होते हुए सब्र से काम लिया, चीख पुकार नहीं किया, वावेला नहीं मचाया, हाय वाय नहीं किया, इसके उसके दर पर नहीं गया। मेरे भाइयों, सबरा, सब्र से काम लिया, फकान खैर लहू, ये सब्र करना भी उसके लिए बेहतर है। इन्नमा युवफ्फस साबिरून अजरहुम बिगैर हिसाब, इन्नमा युवफ्फस साबिरून अजरहुम बिगैर हिसाब, सब्र करने वालों को अल्लाह ताला बेहिसाब सवाब देता है। तो ये मोमिन का मामला, तो मोमिन का ताल्लुक, मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह के साथ कैसे होना चाहिए? उसके फैसले पर राजी रहे, उसके फैसले पर राजी रहे, हर सूरत में दुख सुख कोई फर्क नहीं पड़ता, जो भी है राजी। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सहाबे किराम से बैअत ली थी ना, बैअत उस वक्त क्या कहा था? बैअत करो फिल मनशति वल मकरह, अच्छी बात पर आराम से अमल करने वाली चीज रहेगी तो भी करोगे, और इस पर भी बैअत करो, तकलीफ आएगी तो भी बैअत करोगे, हर सूरत में दिल चाहेगा तब भी अमल करोगे, दिल नहीं चाहेगा तब भी अमल करोगे, इस पर बैअत करो। फैसला अल्लाह तबारक तआला के हवाले कर दिया है, उस पर हम राजी हैं। रजीना किस्मत अल जब्बारी फीना, हम अल्लाह तबारक तआला का फैसला जो हमारे लिए है, हम राजी हैं उसके ऊपर। बहरहाल तो ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, और इख्तिसार के साथ मोमिन की मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह तबारक तआला के साथ कैसे होना चाहिए। उस ज़िम्न में एक चीज ये भी है कि मोमिन मिसाली मुसलमान, आइडियल मुसलमान, सच्चा मुसलमान अल्लाह तबारक तआला के साथ हमेशा जुड़ा रहे, उससे लौ लगाए रहे, उससे रुजू करता रहे, हर तरह के मसाइल में अल्लाह तबारक तआला ही की तरफ हाथ उठाए, अल्लाह ही से उम्मीद लगाए, अल्लाह ही तबारक तआला से उम्मीद रखे, किसी और की तरफ हाथ ना फैलाए, किसी और से तवक्को ना रखे। अवाब होना चाहिए, इन इब्राहिम लअवाहुन हलीम औ कमा कल अल्लाह अज़्ज़ वजल, अगर गलती हो रही है तो माज़रत चाहता हूं। अवाब होना चाहिए, अवाब किसे कहते हैं? आब या उबू के माने होते हैं पलटने वाला, रुजू करने वाला। यानी मोमिन कैसा होना चाहिए? मोमिन मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह से, हमेशा अल्लाह से रुजू करे, हमेशा अल्लाह की तरफ पलटे, हर मसले में अल्लाह तबारक तआला, यानी यूं कनेक्शन और ताल्लुक जो है बंदे का अल्लाह तबारक तआला से क्या रहे, मुसलमान का जुड़ा हुआ रहे। जैसे
कोई अपने किसी बड़े से हमेशा लिंक में रहता है, ताल्लुक में रहता है, हमेशा मशवरा, हमेशा गाइड, क्या करूं क्या नहीं करूं, ऐसे में क्या करना चाहिए, ऐसे में नहीं करना चाहिए, दुआ कीजिए अच्छा हो जाए भला। ये तो मिसाल है, अल्लाह के लिए सबसे ऊंची मिसाल है, उसकी बराबरी कुछ भी नहीं। वलिल्लाहिल मसलुल आला, अल्लाह तबारक व तआला से हमेशा लौ लगाए रहे, यूं समझें कि अल्लाह तबारक व तआला का बंदा है, गुलाम है, तो पूरी रहनुमाई अल्लाह ताला उसको कर रहा है, पूरे तौर पर अल्लाह की रहनुमाई में वो जी रहा है। मेरे भाई ये ताल्लुक होना चाहिए एक मिसाली मुसलमान का अल्लाह तबारक व तआला के साथ में। मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला के साथ यूं भी होना चाहिए कि उसकी ख्वाहिश, उसकी तमन्ना, उसकी आरजू हमेशा ये रहे अल्लाह की रजा हासिल कर लूं, अल्लाह की खुशनूदी हासिल कर लूं, क्या करूं कि अल्लाह राजी हो जाए, क्या करता रहूं, कौन कौन से काम करता रहूं अल्लाह के दीन के रोशनी में जिससे अल्लाह तबारक व तआला मेरा राजी रहे, खुश रहे, अल्लाह की रजा की जस्तजू करता रहे। इसीलिए आप देखिए यब तगी बिदाली का वजह अल्लाह, यब तगी बिदाली का वजह अल्लाह, आदमी मुसलमान मिसाली मोमिन क्या करता है, यब तगी बिदाली, कोई भी काम करता है उसकी चाहत ही होती है कि अल्लाह की खुशी मिल जाए, अल्लाह उसका राजी हो जाए, दुनिया ना खुश हो जाए, दुनिया नाराज हो जाए, कोई परवाह नहीं, अल्लाह तबारक तआला की रजा हासिल हो जाए। मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह तबारक तआला के साथ ऐसे होना चाहिए कि हमेशा अल्लाह तबारक तआला की रजा की तलाश करे, अल्लाह की खुशनूदी की तलाश करे, कभी भी अल्लाह के बिलमुकाबिल बंदे को राजी करने की फिक्र ना करे। पूरी दुनिया एक तरफ इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की तरफ की तरह से याद रखो, पूरी दुनिया पूरी कौम मुखालिफ है, बाप भी मुखालिफ हो गया, कोई परवाह नहीं है, अल्लाह तबारक तआला राजी। ये मोमिन का मिसाली मुसलमान का रवैया होना चाहिए। एक छोटी सी हदीस भी सुन लीजिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, और इस रिवायत का पस मंजर भी सुन लीजिए। हजरत अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास हजरत मुआविया बिन अबी सुफियान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खत लिखा, खत लिखा यानी अल्लाह के नबी की वफात की बात की बात है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात की बात, हजरत अम्मा आयशा को हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला ने खत लिखा, क्या लिखा, या उम्मा उम्मुल मोमिनीन आपसे दरख्वास्त है कि आप मुझे कोई एक कीमती वसीयत कर दीजिए, कोई कीमती वसीयत कर दीजिए जो मेरी जिंदगी और आखिरत के लिए सबसे बेहतर हो। देखो ये भी कितनी कीमत, मिसाली मुसलमान की ये भी पहचान है, मिसाली मुसलमान की तलाश करना चाहिए जिंदगी की आखिरत की भलाई के लिए हमें क्या मिलना चाहिए, ये भी मिसाली मुसलमान की पहचान है और उसकी खूबियों में से खूबी। बहरहाल खुलासा उसका यह है कि हजरत अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा ने उसका जवाब लिखा तो क्या लिखा, अपना मशवरा नहीं दिया, अपनी वसीयत नहीं पेश की, क्योंकि दुनिया की कोई ताकत अल्लाह के नबी से अच्छी बात दुनिया में किसी को बता नहीं सकती। अल्लाह अकबर। अम्मा आयशा ने क्या किया, अम्मा आयशा ने लिखा समीअतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुआविया एक हदीस मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी थी, वो तुमको वसीयत के तौर पर भेज देती हूं, याद दहानी करा देती हूं। मन इल्तमसा, सुन लीजिए गौर से, मन इल्तमसा रिदल्लाहि बिसखतिन नास कफाहुल्लाहु मुअनतन नास व मन इल्तमसा रिदन नास बिसखतिल्लाह वकलहुल्लाहु इलन नास। अल्लाहु अकबर। जिंदगी का बहुत कीमती है ये तोहफा हमारी जिंदगियों के लिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीस सुनो, दुनिया में जो आदमी अल्लाह की रजामंदी तलाश करेगा, अल्लाह की रजा अल्लाह की खुशनुदी तलाश करेगा लोगों को नाराज करके, यानी अल्लाह की रजा मिल जाए लोग नाराज हो जाए हो जाए, अल्लाह तबारक व ताला लोगों के मसाइल जो पैदा हो सकते हैं अल्लाह उन सब को हल करने के लिए काफी हो जाएगा। तुम बेफिक्र रहो, तुमने मुझे राजी किया है, खुश किया है, दुनिया की सारी तकलीफें मैं काफूर करने के लिए तैयार हूं। और जो अल्लाह को नाराज करके दुनिया को खुश करने की कोशिश करेगा, जिसकी तलाश होगी, जिस तुझ होगी लोग खुश हो जाएं, ये कुंबा है, कबीला है, एरिया है, पब्लिक है, खुश हो जाए, अल्लाह को नाराज करके आदमी जो कर देगा ऐसा, वकलहुल्लाहु इलन नास, तूने जालिम अल्लाह को नाराज करके पब्लिक को खुश किया है, अब मेरी कोई मदद तुझे मिलने वाली नहीं है, जा तुझे, जा मैंने तुझे पब्लिक के हवाले कर दिया, उनसे जो तुझे मिल सकता हो ले ले।
अल्लाह उसे लोगों के सुपुर्द कर देगा। इस्लाम के खिलाफ, इस्लाम कहते हैं अल्लाह के सुपुर्द करना अपने आप को। यहां बंदे ने अल्लाह को नाराज करके अपने आप को अल्लाह के लोगों को खुश किया है, अल्लाह ने लोगों की सुपुर्द कर दिया। जाओ, लोग तेरा क्या बना सकते, तेरा क्या भला कर सकते हैं, भला करवा ले मेरे भाइयों। तो बहरहाल इस तरीके से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीस वसीयत के तौर पर पेश की। इससे पता चलता है कि मोमिन की, मिसाली मुसलमान की, मोमिन जिसको कहते हैं, ये जिम्मेदारी है अल्लाह तबारक व तआला के साथ ताल्लुक के हवाले से कि वो हमेशा इस बात की कोशिश करे कि अल्लाह तबारक व तआला को राजी रखेगा, खुश रखेगा, दुनिया नाराज हो जाए हो जाए। मेरे भाइयों, और बहुत सारी बातें हैं, खैर मैं जल्दी जल्दी कुछ बातें आपके सामने रख दूं ताकि इस सिलसिले में कुछ बातें आपके सामने आ जाए। मोमिन मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला के साथ ये होना चाहिए कि तमाम फराइज़ो वाजिबात की पाबंदी करे, तमाम फराइज़ो वाजिबात की पाबंदी करे, तमाम फराइज़ो वाजिबात बजा लाए। अब तमाम फराइज़ो वाजिबात के अंदर जो सबसे ज़्यादा अहम है उसका सबसे पहले एहतमाम होना चाहिए। जैसे मिसाल पंज वक्ता नमाजें, अरकान इस्लाम, अरकान इस्लाम, नमाज का फर्ज, नमाज का एहतमाम, बाजमात नमाज पढ़ने का एहतमाम, कोताही करने से बचना, उसके खुशू का, उसके रुकू का एहतमाम करना, उसके सारे तौर तरीके जो सुन्नत के मुताबिक हैं जिससे अल्लाह ताला नमाज कबूल फरमाएगा और हर नमाज का पूरा पूरा अजर अता फरमाएगा, उस तरह से फराइज का एहतमाम करना, रोजे का, हज का, जक़ात का, है ना, इस सारी चीज़ों का एहतमाम करें। ये फराइज के बारे में चंद बातें इख्तिसार के साथ मैंने बिला तफसील के आपके सामने जिक्र किया है। ऐसे ही आदमी को चाहिए कि नमाज के लिए फराइज की अदायगी, नमाज के लिए मस्जिद में बाजमात अदा करने का एहतमाम करें। ये अब इसके बारे में बहुत सारी बातें हैं मेरे भाइयों, ये नुकता अलग से क्यों बयान किया जा रहा है, बड़ी अहमियत है इसकी। ये मुसलमान का, एक मिसाली मुसलमान का ताल्लुक अल्लाह तबारक तआला के साथ कैसा होना चाहिए, उसकी बहुत सारी खूबियों में से खूबियां हैं। और इख्तिसार के साथ एक बात और आपके सामने अर्ज कर दूं कि मिसाली मुसलमान जो होता है वो फराइज के साथ साथ नवाफिल का भी एहतमाम करता है, खुद गर्ज नहीं होना चाहिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया क़यामत के दिन बंदे की जब हिसाब किताब का मामला आएगा, उसे सवाल जवाब होगा, अगर उसके नमाज में कोताहियां होंगी, कुछ कमी होगी, अल्लाह तबारक तआला फरिश्तों से कहेगा हल आबदी, फरिश्तों जरा देखो, उंदुरु हल आबदी मिन नाफिला, जरा देखो मेरे बंदे के लिए कुछ, मेरे बंदे के कुछ नफल इबादात भी हैं क्या, नमाज में फर्ज में कुछ कोताही हो गई है, पूरे तौर पर रुकू नहीं हुआ, जल्दी हो गया, जल्दबाजी से काम लिया, या कुछ सुस्ती हो गई, देखो इसके पास नवाफिल भी है कि नहीं है, अगर नवाफिल है तो लाओ उसके नवाफिल को, इसके फर्ज की कमी को पूरा कर दो। तो इस तरीके से इसका एहतमाम होना चाहिए। ऐसे ही मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मिसाल मुसलमान के बारे में बहुत सारी बातें हैं, बहरहाल मैं अगर तफसीलात में जाऊंगा तो वक्त बहुत ज़्यादा हो जाएगा, और चूंकि वक्त तय है 8:30 बजे इंशाल्लाह तबारक ताला जमात, 9:45 बजे जमात खड़ी होगी। अभी चूंकि इस इज्तिमा के मौकर सदर मोहतरम का सदारती खिताब भी होना बाकी है, इसलिए इंशाल्लाह तबारक ताला उनका हम खिताब सुनेंगे, और अब मज़ीद बातें हम नहीं कर सकते। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक ताला, खुलासे कलाम इसका ये कि अल्लाह ताला हमें और आपको अपने दीन का पूरे तौर पर पाबंद बना दे, तमाम अवामिर की बजाय बजा आवरी करने वाला, और तमाम मनहियात, मुहर्रमात और मुनकरात से बचने वाला बना दे, अल्लाह के दीन का पूरे तौर पर कारबंद बना दे। यही सबसे बड़ी खूबी है, यही सबसे बड़ी नेमत है। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबों को मिसाली मोमिन बनने की तौफीक अता फरमाए, मिला मिसाली मुसलमान बनने की तौफीक अता फरमाए, बहनों को मोमिनह बनने की तौफीक अता फरमाए, और मुस्लिमह मिसालिया बनने की तौफीक अता फरमाए। तमाम लोग अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल उन्हें इस्लाम पर पूरे तौर पर कारबंद बना दे, अल्लाह ताला वो काम ले जिससे वो राजी और खुश होता है, उन तमाम बुराइयों से, बदियों से, गुनाहों से अल्लाह बचाए जिससे वो नाराज होता है, नाखुश होता है। अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल हम सबको मिसाली मुसलमान बनने की तौफीक अता फरमाए। हदमा इंदी व सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।